निशार विकल्प साजिछि कप सिरप। सस्तारे निशाड़ी हेबाकु बढ़ुछि आग्रह। ठक ठक पी जाउछंती युववर्ग। पछरे पड़िनी संबलपुर। कम टंकारे बिना गंधरे निशा कराउछि कप सिरप। एथिपाई युववर्ग मद्यपान कि ड्रग्स नुहे बरं कप सिरप को निशा भावे व्यवहार करुछंती। विशेषकर संबलपुर रे एहार बेपार खूब जमुछि। नजर पकांतु एही तथ्य उपरे। निकटरे बरईपाली पुलिस बेआईन भावे चालाण हेउथिबा 5000 रु अधिक कप सिरप जबत करिथिला। 20 जन अभियुक्तଙ୍କୁ भी गिरफ करा जायथिला। एहा कटकरू संबलपुर को आसुथिला, जहार बजार मूल्य प्राय 15 लाख टंका थिला। एबे आसंतु जानिबा एही कप सिरप कोन ओ एहाकू काहेकि निशा भावे सेवन करा जायथाय। कप सिरप रो व्यवहार काश रोगरू उपशम पई करा जायथाय। डाक्तर परामर्श अनुसार और रोगी बयस अनुसार निर्धारित मात्रा रे सेवन कले काश और कफरू उपशम मिलता है। निशाड़ी माने एहाकू निशा भावे व्यवहार करिथांती। एकाथरके 2 रु 4 बोतल कप सिरप पी देले प्रबल निशा हो जाए। या कप सिरप गुड़ा प्रायतः 2 प्रकार, गोटे होची ड्राई कफ पई आ गोटे होची कफ बाहरिबा पई। ड्राई कप पई जो गुड़ा थाए से तार एक्टिव इनग्रेडिएंट गुड़ा जमती कि डेक्स्ट्रोमिथोल्फैन, कोडिन फॉस्फेट यूजुअली एटा थाए। तो कोडिन फॉस्फेट यूजुअली इट इज ए नार्कोटिक। तो एटा अत्यधिक मात्रा सेवन कले बॉडी डिपेंडेंस करे दिए, पुणी लोकों को एडिक्ट मध्य करे दिए। अधिकांश समय कप सिरप चढ़ाऊ करी धरिबा काम पुलिस और अबकारी विभाग। ड्रग्स कंट्रोल विभाग कार्य किंतु विशेष आखि दृश्य होई नथाय। एने ड्रग्स विभाग कहिछि जे सेमाने जांच करूछंती। हेड ऑफिस रु तथ्य मिलिले कप सिरप पेपर उपरे चढ़ाऊ करूछंती। औषध दुकानी माने तो सफा सफा मना करि दियंती जे सेमाने आदो कप सिरप रखु नाहंती। जोटा किणीबे बे दुकान ने जदि किणुचंती जोटा भी माने मेडिसिन जोटा नार्कोटिक्स मेडिसिन प्रॉपर बिल रे किणीबे, ऑथेंटिक जिनसो किणीबे आउ प्रेस्क्रिप्शन रे बिकिबे। जो माने खिलाफ करिवे बिना प्रेस्क्रिप्शन रे बिकिबे तांकर कड़ा कार्यानुष्ठान निया जीवो। कप सिरप से उटा आछि गोटे एंटी ड्रग माने गोटे ड्राई कप सिरप होचे आ उटा सर एक्सपेक्टरेंट। ड्राई कप सिरप ता कोन कि सेटा सुखला खासा सेटा कोन कि तार फॉर्मुलेशन अलगा आ एक्सपेक्टरेंट कप फॉर्मुलेशन अलगा। जोड़ा कफ बाहर तो आउटे डाइल्यूटेड कर बाहर करबो। कोडिन मिसुजी कप सिरप से निशा करछन सर, सेटा हमें बिल्कुल गुटे भी केंसी कमांड नहीं हम। संबलपुर शहर को मुख्यतः पश्चिमबंग, छत्तीसगढ़ और कटक बस किंबा कार रे कप सिरप आसी थाए। सेवनकारी संख्या बढ़ुथिबारु निशा माफियांकर टार्गेट रे रहिछि संबलपुर। टार्गेट रे रहिथांती किशोर और युवपीढ़ी। मुख्य कारपरदार अन्य छोट छोट ड्रग्स पेडलर मानक ठारू अग्रिम टंका नहीं निशा माफिया को यूपीआई जरिया रे पठाई थांते। सेठारू माल लोड करा जाय संबलपुर को अणा जाय थाए। पुलिस ठारू बर्तिबा पई आवश्यक स्थले आगरे आगरे एक कार कप सिरप गाड़ी को पायलटिंग करी आनी थाए। सेटा नेके एटा बहुत माने यूथ जो यंग यूथ होची ताका मझिरे एटा गोटे ट्रेंड हे जायछि। गोटे ताको नेला परे ताको स्मेल टिका प्रॉब्लम हो नहीं, ताको कैरी करिबा टिके इजी हे जाउछि और तारा प्रॉफिट बहुत भलो होची। तारा लाइसेंस दरकार नहीं से हिसाब रो गोटे कलकत्ता गोटे रायपुर रो बेस करके एटा बहुत गुड़ा चली। तापर गोटे थरे तारा एडिक्ट हैला परे तारा साइकोलॉजिकल इंपैक्ट भी रहउछंती। बारंबार से नीड रा दरकार पडुछंती से पिलो माने को। सहजरे ओ स्वल्प समय रे मोटा अंकर अर्थ आय पई बढ़ुची कप सिरप व्यापार। फल यार शिकार होउचंती युवपीढ़ी, पथभ्रष्ट होउचंती आउ अपराधिक कांड भियाउचंती। तेबे पुलिस रो त्वरित कार्यानुष्ठान जोगु अनेक अंशरे यह नियंत्रण को आसुची, किंतु एथिपई आवश्यक जनसचेतनता। कैमरा पर्सन संजय कुमार जेना, ओटीवी।